पेंट उठेगा हमारा। कपड़ा कट हुए कंट्रोल कपड़ा ये रखे हमारे जेडएस कपड़ा कट हुए हैं हमारे। ये लोगों इसका पेंट उठेगा थोड़ी देर में। अब पेंट उठ चुका है, अब ऊपर उठ गया। ये 25,000 रुपये लग गए। लोगो हो गया चालू हमारा ये 39,072। अब यहाँ से लग के नॉन एच जाएगा जो आगे से लगेगा उधर से। आइए देखो अब लोगो कट गया है ये हमारा। अब नॉन एच लोगो लगेगा जो कि उधर लगेगा। ये सतना में इसका कपड़ा कट चुका है। कपड़ा हमारे